एक लड़का दो जगह हमेशा हार जाता है, एक तो प्यार और दूसरा परिवार। मेरी जान, मैं हूँ तब तक शिकायतें है, अगर मैं ना रहूँ तो कौन लड़ेगा तुम्हारे लिए तुमसे। मैंने जब खुद को शीशे में देखा तो पता चला कि हकीकत में दिल दुखने से चेहरे की रौनक चली जाती है।